उस हॉस्पिटल में सब कुछ सामान्य लग रहा था, पर असली डर तब लगा जब आईने में मेरा सिर ही गायब था। रात को हमने बॉनफायर करना था, डांस, गाने, सब प्लान था। मैं सबके साथ निकला था, पर जंगल के सौंदर्य में भटक गया। अचानक आसमान बादलों से भर गया। पेड़ के नीचे खड़ा रहना सही नहीं था। मैं किसी घर की तलाश में भागा। मुझे एक लाल ईंटों की शानदार बिल्डिंग दिखी, जैसे अंदर लोग हों। बहुत भीग गए हो, सर्दी लग जाएगी। स्टोर रूम में जाकर कह देना, सिस्टर जूलिया ने कपड़े देने को कहा है। मेरे कंधे पर किसी ने हाथ रखा। सामने एक आर्मी ऑफिसर था। मैं कैप्टन विनोद हूं। यह आर्मी हॉस्पिटल है। कमरा बड़ा था, चारों ओर हरे पर्दे थे। बाथरूम की दीवार खून से भरी थी। बाथरूम की दीवार खून से भरी थी। आईने में मेरा सर गायब था। मैं यहां नहीं रुकूंगा, बारिश में जाऊंगा। रुको, तुमने सब देख लिया। उनकी आवाज में अजीब पेशगी थी, पर मैं बैठ गया। दुश्मनों ने हमें धोखे से निशाना बनाया, खप लिया। पूरा हॉस्पिटल एक पल में खंडहर हो गया था। लेकिन हॉस्पिटल तो खड़ा है। It's not real. पूरा हॉस्पिटल एक पल में खंडहर हो गया, लेकिन हॉस्पिटल तो खड़ा है। मैं तो 50 साल पहले मर चुका हूं। थैंक गॉड, तुम्हें होश आ गया। एक आर्मी मैन तुम्हें जीप में लेकर आया। क्या उनका नाम कैप्टन विनोमॉस था? वहां सिर्फ खंडहर था, जिस पर लिखा था आर्मी हॉस्पिटल। उस हॉस्पिटल में सब कुछ सामान्य लग रहा था, पर असली डर तब लगा जब आईने में मेरा सिर ही गायब था।